आज मेरे दिन की शुरुआत होती है घर से और फिर जिम से। आज मुझे करनी है बैक ट्रेन, इसलिए अच्छा सा वार्म अप करके 3-4 एक्सरसाइज के सबके 2 सेट मैक्सिमम रहे। जिम में वर्कआउट कंप्लीट करने के बाद उठाई बाइक और चला गया घर। फिर कोचिंग जाते टाइम रास्ते में मिल जाता है हमारा मित्र और वहाँ पहुंचकर क्लास में चल रहा था प्रेजेंटेशन। फिर क्लास के बाहर जाते हैं तो देखने को मिलता है भयंकर वाली बारिश, जिसमें मैं और अपना चील खतरों के खिलाड़ी बनकर कूद पड़ते हैं। और आगे जाके हमें एक स्कूल बस भी मिल जाती है, जिसमें बैठे हुए बच्चे को हम बार बारिश में नहाते हुए चिढ़ा रहे थे। फिर बारिश बंद होते ही रास्ते में रुककर एक गन्ने का जूस भटकाया और आगे जाके बारिश फिर से भयानक वाला रूप ले लेती है। और वो तो हमारे फोन वाटर प्रूफ है, जिनसे हम बारिश से जंग जीत जाते हैं। तुम देख सकते हो पानी का बहाव कितना तेज है। जैसे तैसे घर पहुंचकर मुझे घर के गेट पर बजरंगबली मिलते हैं पहरा देते हुए। अब इनकी संख्या थोड़ी ज्यादा है, कहीं अटैक न कर दे मुझ पर।